कद था छोटा, तो नर्सरी केजी में पढ़ते थे हम लोग। तो बस वहाँ करते करते दिल किया कि ऊपर करना, तो फिर स्टूल रख के ऊपर काम स्टार्ट किया हल्के हल्के। तो वो वाले सब ट्रेन करते रहे, तो फिर पढ़ाई में इतना दिल नहीं लग रहा था, तो फिर इसी प्रोफेशन में इसी को ज्वाइन कर लिया। अपना मुल्क में रहता हूँ, अपना शौक में दुनिया देखे कि भाई ये गाड़ी कैसे हमारा पाकिस्तान में खूबसूरत आ रहा है, नहीं आ रहा है। हाँ ना, दुनिया का गाड़ी है ना, बाहर मुल्कों का तो खाली चादर रेट रखता है।